नमस्ते दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि हम दूसरों से बहुत प्यार और देखभाल करते हैं, लेकिन जब बात खुद की आती है तो हम खुद को भूल जाते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि खुद से उतना ही प्यार करो जितना कि आपने दूसरों से किया है। क्या होता है खुद से प्यार करना? खुद से प्यार करना का मतलब है कि आप अपनी खुशियों, सेहत और भावनाओं की भी उतनी ही देखभाल करें जितनी आप दूसरों की करते हैं। जब हम खुद को प्यार करते हैं तो हम अपने आप को पूरी तरह से स्वीकारते हैं, अपनी ताकतों और कमजोरियों के साथ। इसका मतलब यह नहीं है कि हम खुद को बदलने की कोशिश बंद कर दें, बल्कि इसका मतलब है कि हम अपने आप को बिना शर्त प्यार करें, चाहे हम जैसे भी हों। क्यों जरूरी है खुद से प्यार करना? सोचिए, जब हम किसी अपने का ख्याल रखते हैं तो हम कितनी मेहनत करते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि अगर आप उतनी ही मेहनत अपने लिए करें तो आपका जीवन कितना बेहतर हो सकता है? खुद से प्यार करने का मतलब है खुद की परवाह करना। जब हम खुद से प्यार करेंगे तो हम मानसिक और शारीरिक रूप से ज़्यादा स्वस्थ रहेंगे। और सच कहूँ, जब हम खुद को प्यार करते हैं तभी हम दूसरों से भी सच्चा प्यार कर सकते हैं। खुद से प्यार कैसे करें? तो चलिए कुछ आसान तरीके जानते हैं जिनसे आप खुद से प्यार कर सकते हैं। खुद के साथ समय बिताएं। रोज़ कुछ समय खुद के लिए निकालें, चाहे वह पढ़ाई हो, योग हो या फिर सिर्फ अकेले बैठकर सोचने का समय। दूसरा, सकारात्मक सोचें। अपने बारे में नेगेटिव बातें कहने के बजाय खुद की तारीफ करें। जब हम अपने आप को सकारात्मक दृष्टिकोण से देखते हैं तो हमें खुशी महसूस होती है। तीसरा, अपनी भावनाओं को समझें। जब आप उदास हों, निराश हों, तो उन भावनाओं को नकारें नहीं, उन्हें स्वीकार करें और समझें कि यह सबका हिस्सा है। चौथा, सीमाएं बनाएं। कभी कभी दूसरों की मदद करते करते हम खुद को ही भुला देते हैं। जरूरी है कि आप अपनी सीमाएं बनाएं और अपने लिए भी न कहना सीखें। दोस्तों, खुद से प्यार करना कोई स्वार्थी बात नहीं है, यह एक ज़रूरी कदम है ताकि हम खुद को और दूसरों को खुश रख सकें। तो आज से एक वादा करें, मैं खुद से उतना ही प्यार करूँगा जितना कि मैंने दूसरों से किया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें और ऐसे ही पॉजिटिव वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। खुद से प्यार करें और मुस्कुराते रहें। धन्यवाद।